मिस्टर एके एंड बीके जी प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है, कृपया जल्द से जल्द फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। एके जी आपको किसी ने दिल से याद कर रहा है। मिस्टर एके जी कृपया जहां कहीं भी हो फोन उठाइए और उनसे बात कर लीजिए। मिस्टर एके एंड बीके जी प्लीज पिकअप द कॉल।